अस्सलाम वालेकुम जी। अपने को ग्राइंडर आया H.C.C कंपनी का। चेक कर लो, वो 9 इंच का ग्राइंडर है, बड़ा वधिया ग्राइंडर वा। इनका मॉडल हैगा वा 9223 H.C.C कंपनी। चेक करो, थोड़ा चेक करवान लगे ग्राइंडर, बड़ा वधिया ग्राइंडर है, 9 इंच का ग्राइंडर है। इहदे नाल तुहानूं हैंडल, सेफ्टी कवर सारा कुछ ही मिलेगा, सारा कुछ ही ठीक है। ये थोड़े कोले पहुँच भी थोड़ा मिल जाएगा, जिथे कहोगे उत्थे मिल जाएगा। चेक कर लो, वो 9 इंच का ग्राइंडर है, बड़ा वधिया ग्राइंडर वा। ਜਿਹੜੇ भी भाई ये दोस्त ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੋਵੇ ਰਾਬਤਾ कर ਲਵੇ। इस वीडियो के थल्ले नंबर हैगा वा। ये 9 इंच का ग्राइंडर है, बड़ा वधिया ग्राइंडर है। चेक करो, थोड़ा चला के चेक करवाने सली ना ढकना। तार ला भाई, इनकी तार ला दोस्तों, तार लग गई। चेक कर लो, तुम चला के चेक करवाने लगे। यार कैसा बना दूँ 9 इंच का ग्राइंडर है।